बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन में जो पेपर हुए हैं 6 जून को यस्टरडे और 7 जून को टुडे, इनका जो है रिटर्न रिज़ल्ट, इनका इंटरव्यू, टाइपिंग टेस्ट किन पोस्ट के होंगे, इंटरव्यू कब तक है, ईएसटी मेल और फीमेल का जो है रिटर्न रिज़ल्ट, और ये तमाम जो प्रोसेस है आपका सिलेक्शन ये किस तरह होगा, क्या क्या डेट्स एक्सपेक्टेड आपकी, ये आपके साथ हम शेयर करेंगे इस वीडियो में। जो आपके पेपर हुए हैं उसके हवाले से शेयर करेंगे। आपने एक्सपीरियंस शेयर करना है, आपका पेपर कैसा हुआ है कमेंट सेक्शन में। उसके अलावा हमारा व्हाट्सएप ये ग्रुप है FGI टीचिंग और नॉन टीचिंग जॉब्स अपडेट्स का, प्रिपरेशन का और रिज़ल्ट के हवाले से अपडेट का। अगर आपने भी 6 जून या 7 जून को UDC, LDC असिस्टेंट, स्टेनोटाइपिस्ट, स्टीवर्ड, EST मेल फीमेल, लाइब्रेरियन, असिस्टेंट लाइब्रेरियन, किसी भी पोस्ट का पेपर दिया है तो आप इस ग्रुप में शामिल हो सकते हैं और अपने रिज़ल्ट, टाइपिंग टेस्ट प्रिपरेशन, उसके अलावा इंटरव्यू की प्रिपरेशन और तमाम चीज़ों के लिए आप यहाँ से हेल्प ले सकते हैं। इसका जो लिंक है वो डिस्क्रिप्शन में मौजूद है इस वीडियो के, वहाँ से आप ये व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं फ्री ऑफ कॉस्ट। अब डिस्कस करते हैं 6 और 7 जून को डिफरेंट शिफ्ट्स में पेपर हुए। 9 से 10, फिर 11 से 12, फिर 1 से 2, फिर आपका 3 से 4, ये 4 शिफ्टें एक दिन में हुई पेपर्स की। 50 MCQs थे पेपर में, 60 मिनट का टाइम था। इसका जो मेरिट है वो भी आपका जो है पेपर पे आपके डिपेंड करता है, कितने नंबर ऑफ़ कैंडिडेट्स की तैयारी कैसी थी, वो बात की बात है कि आपका मेरिट कब तक हुआ। उसके हवाले से भी हम वीडियो आपके साथ शेयर करेंगे, मेरिट के हवाले से आफ्टर एक्सपीरियंस जो चीज़ें हैं वो आ जाएँ। उसके अलावा आपका जो रिटर्न रिज़ल्ट है इन पेपर्स का, सबसे पहले जो टाइपिंग टेस्ट है वो किन का होगा, LDC, UDC, स्टेनोटाइपिस्ट, असिस्टेंट का भी एक्सपेक्टेड है। इनका टाइपिंग टेस्ट आपका एक्सपेक्टेड है। आपने टाइपिंग की तैयारी अच्छी सी करनी है ताकि आपका टाइपिंग टेस्ट पास हो जाए। जिनका टाइपिंग टेस्ट, जिसकी टाइपिंग ज़्यादा आएगी उसके ज़्यादा चांसेस होंगे क्वालिफाई करने के लिए, इंटरव्यू के लिए और नेक्स्ट जो प्रोसेस है अपॉइंटमेंट के लिए। अब इनका जो रिटर्न रिज़ल्ट है 6 और 7 जून को जो पेपर हुई है, इनका जो है जून के एंड तक आपका जो रिटर्न रिज़ल्ट है वो आ जाएगा। उसके बाद जो आपके जुलाई के महीने में है वो टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट किए जाएंगे, LDC, UDC, असिस्टेंट, स्टेनो वगैरह के। उसके अलावा जुलाई के आपके जो है एंड में आपके जो है वो आपके जो जुलाई के मिड और एंड के दरमियान 15 से 30 जुलाई के दरमियान आपके जो इंटरव्यूज़ एक्सपेक्टेड हैं। तो आपने इंटरव्यूज़ के हवाले से भी तैयारी करनी है, कॉन्फिडेंस, GK, करंट अफेयर को प्रिपेयर करना है। इंटरव्यू अपना जो सब्जेक्ट रिलेटेड है, EST मेल और फीमेल सब्जेक्ट पे आपको ग्रेप होनी चाहिए। सब्जेक्ट के क्वेश्चन, पैडागोजी के क्वेश्चन वो आपसे ले सकते हैं, इंटरव्यू में आपसे लेक्चर ले सकते हैं। तो ये चीज़ें आपने वहाँ पे प्रिपेयर करके जानी है इंटरव्यू के हवाले से। जिनका पेपर अच्छा हुआ है EST मेल और फीमेल का, जुलाई के महीने में इंटरव्यूज़ हो जाएंगे। जो आपकी अपॉइंटमेंट है वो आपकी अगस्त के महीने में, अगस्त सितंबर तक आपकी जो है अपॉइंटमेंट जो है वो आपको लेटर जो है वो मिलना शुरू हो जाएंगे। तो ये आपका ओवरऑल जो है सिलेक्शन प्रोसेस इस तक आपका जो है, इस अगस्त तक आपका जो है क्लियर हो जाएगा। अगस्त अक्टूबर से पहले पहले आपका जो है ये प्रोसेस आपका जो क्लियर। टाइपिंग टेस्ट की प्रैक्टिस आप करें ज़्यादा से ज़्यादा। LDC जिन्होंने अप्लाई किया है, UDC में किया है, असिस्टेंट, स्टेनोटाइपिस्ट में जिन्होंने किया है, कंप्यूटर रिलेटेड क्वेश्चन तैयार करें। आपसे इंटरव्यू के में पूछे जा सकते हैं कंप्यूटर के क्वेश्चन, करंट अफेयर के क्वेश्चन तमाम इंटरव्यू के हवाले से पूछ सकते हैं। ऑल प्रोविंसेस, CM, उसके बाद आपका जो है गवर्नर के नाम, ये तमाम चीज़ें। और FGI के हवाले से आपको फेडरल गवर्नमेंट एजुकेशन इंस्टीट्यूशन के हवाले से आपको पता होना चाहिए ये कब इदारा बना, क्या इसका प्रोसेस है, ये क्या करता है। उसके बाद पैडागोजी के क्वेश्चन, EST मेल और फीमेल जिन्होंने टीचिंग के लिए अप्लाई किया है वो भी इस तरह से क्वेश्चन अपने जो है वो प्रिपेयर करें तो उनका जो है इंटरव्यू अच्छा हो जाएगा। अब इसका जो रिज़ल्ट है, इसका मेरिट है, उसके बाद हम वीडियो बनाएंगे कि पेपर के कैसा हुआ था, कैसा मेरिट कहाँ तक रहेगा। तो आप तमाम दोस्त इस ग्रुप में शामिल हो सकते हैं। इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है अगर आपने किसी भी पोस्ट का FGI में पेपर दिया है। तो मज़ीद इंशाल्लाह अपडेट आपके साथ साथ इस ग्रुप में शेयर करते रहेंगे। थैंक यू।